इस आईफोन की हालत बच्चों ने दीवार में मार मार के बड़ी खराब कर दी। भाई एप्पल फिक्स पे मेरे पास लेकर आते हैं, इसकी हेल्थ भी दिखाते हैं 65 है। भाई कहते हैं इसको 0 मीटर पिन पैक करके दो। मैंने कहा भाईजान गाली कोई नहीं, अगर आप भी देखना चाहते हैं इस फोन का बैक ग्लास कैसे चेंज किया और इसकी हेल्थ 100 कैसे की तो वीडियो का एंड तक लाजमी देखो। तो जल्दी जल्दी ब्लेड और इस हीट गन की मदद से इसका पुराना बैक ग्लास रिमूव करते हैं। तो देख सकते हैं इसका बैक ग्लास रिमूव हो चुका है। अब हम इसकी पुरानी गम को हटाएंगे, उसके बाद नई गम हम पेस्ट करेंगे, उसके बाद ये इसके ऊपर ग्लास फिट। ये रही इस फोन 8 प्लस की फाइनल लुक। और अब मैं इसकी आपको बैटरी हेल्थ चेक कराता हूँ। 100 हो चुकी है। जी हाँ, अगर आप भी करवाना चाहते हैं तो भी हमसे रब्ता करें।